ये हम बना रहे हैं चिकन फ्राई, जो कि हमारे सिकंदर सर जी हैं। ये चिकन फ्राई बना रहे हैं। ये तंदूर के स्पेशलिस्ट शेफ़ हैं। इसमें इन्होंने थोड़ा सा एग डाला है और वाइट पेपर और थोड़ा सा अजीना मोटो चिल्ली पेस्ट। ये इसमें थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर डाल लें हैं। अब इसको ये अच्छे से मेल्ट करेंगे। थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर और डालेंगे और इसको मैरिनेट करेंगे। ये हमारा तेल गर्म हो चुका है। अब इसमें हम इसको फ्राई करेंगे। डीप फ्राई हो रहा है ये आपका चिकन। हाँ जी गुरुजी, नमक ही तो गिरेगा भाई और अजवाइन। हल्दी हल्का से डाल देना। ये देखिए हमारा चिकन फ्राई हो रहा है यहाँ पे। और कुछ नहीं डाला है, नमक गिरा है। और अभी हम इसको पकाएंगे जब तक ये पक नहीं जाता है। उसको तेल में ही रहने देंगे। डीप फ्राई करेंगे हम इसको। ये तो हमारा बात है। सर एक तंदूर चिकन है ना, और ये जब हो गया तब लगा बैठेंगे ना, तब लगाना। ये अब फ्राई हो चुका हमारा चिकन। अब हम इसको निकाल लेंगे। दबा के देख लो। ये तो हमारा रेस्टोरेंट है।